इस दुनिया की सबसे बड़ी संपत्ति है आपकी खुद की चेहरे की मुस्कान। अगर वो किसी रीज़न से जा रही है तो उस चीज़ को तुरंत छोड़ दो। लोगों की लाइफ में सेटिस्फैक्शन नहीं है। बहुत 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 पाने के चक्कर में जो होता है वो छूट जाता है। इतनी डिज़ायर्स मत रखो कि आपका आज का सुकून छिन जाए।